1.5 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो कि 104 bhp का पावर और 145 Nm का टॉर्क निकाल देता है। ये इंजन आपको 6 स्पीड मैनुअल और 7 स्पीड डीसीटी गियर बॉक्स के साथ मिल जाता है। दूसरी 1.5 लीटर हाइप्रियन 4 सिलेंडर टर्बो पेट्रोल इंजन जो कि 158 bhp का पावर और 255 Nm का टॉर्क निकाल देता है। ये इंजन आपको सिर्फ 6 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ ही मिल पाएगा। और तीसरी है 1.5 लीटर 4 सिलेंडर डीजल इंजन जो कि 116 bhp का पावर और मैनुअल में 260 Nm का टॉर्क और ऑटोमेटिक में 280 Nm का टॉर्क को निकाल देता है। ये इंजन आपको 6 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ मिल जाता है।